यारी है जिंदाबाद। देखो देखो, ये है मिट्टू और शेरू। एक कुत्ता, एक बिल्ली। बिल्कुल अलग, लेकिन दिल से एकदम जुड़ियो। मिट्टू और शेरू, दोनों बेस्ट फ्रेंड्स फॉर एवर। सुबह से शाम तक साथ साथ मस्ती करते हैं। खेलना हो या खाना, हमेशा साथ। मिट्टू बोलने आता है, शेरू उसके पीछे भागता है। कभी कभी शेरू मिट्टू के कण भी चाट लेता है। फिर दोनों मिलकर पेट भर के दूध पाइट है। मुश्किल में भी साथ नहीं छोड़ते। अगर शेरू उदार जाए तो मिट्टू उसे छुप कर आता है। और अगर मिट्टू को नींद आए तो शेरू उसके पास जाकर बैठ जाता है। क्या यारी है? सच में मिट्टू और शेरू की दोस्ती देखकर दिल खुश हो जाता है ना ये कमाल की जोड़ी? ऐसी ही दोस्ती होनी चाहिए। प्यार से रहो, साथ में रहो और हमेशा एक दूसरे का ख्याल रखो।